बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं होम स्टाइल कुकिंग और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दियों की सौगात, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी जो कि सर्दियों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, कमज़ोरी अगर हो रही हो तो ताकत का ख़जाना है इसमें। और सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम जो है वो आम होता है, बच्चों को भी और बड़ों को भी, तो उसका भी बेहतरीन इलाज है। जी, हम बना रहे हैं आज मटन की यखनी। ये यखनी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। आप चिकन की भी बना सकते हैं, मटन की भी बना सकते हैं, लेकिन मटन की जो है वो ज़्यादा बेहतर है, इसलिए आज मैं मटन की यखनी बनाना सिखा रही हूँ। ये मेरे पास तकरीबन 300 ग्राम जो है वो मटन है। मैंने एक कुकर ले लिया है, उसके अंदर ये 2 टेबलस्पून देसी घी लिया है। देसी घी मेल्ट हो जाए तो इसके अंदर 1 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसको हमने ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ सौते करना है। हल्का सा इसको सौते करेंगे। ये लहसुन जो है ये फ्रीज़ हुआ हुआ था, इसलिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है मेल्ट होने में। ये देखें, इसका अभी कलर चेंज नहीं हुआ है, तो इसके अंदर हम एक बड़े साइज़ का प्याज डाल देंगे। इसको भी फ्राई कर लेंगे। इसको भी, प्याज को भी हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, सिर्फ सौते करना है। सिर्फ 1 मिनट के लिए हम इसको, प्याज को फ्राई करेंगे, मिक्स करेंगे। इसके बाद इसके अंदर जो हमने मटन रखा था, ये धो के मैंने इसको अच्छे तरीके से तो ड्राई कर लिया था, ये इसके अंदर डाल देंगे और फ्राई करेंगे। ये इसको सिर्फ प्याज और लहसुन के साथ ही हमने तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेना है। इसका कलर जो है मटन का थोड़ा वाइट सा हो जाए, इसमें पानी का छींटा दे दिया है। ये देखें, बहुत ज़बरदस्त सा भुन रहा है। लहसुन के साथ भुनेंगे तो इस तरह से इसकी रॉ स्मेल भी चली जाएगी। अब इसके अंदर ये मसाले डाल लेते हैं। 1 टेबलस्पून हल्दी है, 1 टेबलस्पून नमक है, 2 बड़ी इलायची हैं, 8 से 10 लौंग और 8 से 10 काली मिर्चें हैं, और ये काली मिर्च है आधा चाय का चम्मच, और साबुत ज़ीरा है। 2 से 3 जो है चुटकी वो दालचीनी का पाउडर है। मेरे पास स्टिक नहीं थी, आप स्टिक भी डाल सकते हैं। अब इनको मसालों को इसके अंदर डाल के तो अच्छी तरह से हम भून लेंगे। अब इसके अंदर हम पानी का छींटा देंगे ताकि मसाले जो हैं वो जल ना जाएं और अच्छे तरीके से भुन जाएं। मसालों के साथ हमने गोश्त को भून लेना है तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। देखें, माशाल्लाह से कितना अच्छा इसका कलर आ गया है। यखनी में हमेशा हल्दी और नमक जाता है। इसमें मैंने 1/2 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर डाला है। आपकी मर्ज़ी है, आपने डालना है तो डाल सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप बिल्कुल ना डालें। ये देखें, बहुत अच्छा सा भुन रहा है। तकरीबन 5 से 7 मिनट इसको हम अच्छे तरीके से भूनेंगे। ये हमारा जो गोश्त है वो भून चुका है। अब इसके अंदर हम तकरीबन 3 लीटर पानी डाल देंगे।
पानी, क्योंकि ये यखनी है तो इसके अंदर पानी ज़्यादा ही जाता है। ये देखें पानी मैंने इसके अंदर 3 लीटर डाल दिया है। आप इसको पानी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, जिस तरह से आपको पसंद है। अब इसको हम प्रेशर पे रख देंगे कवर करके तकरीबन 10 मिनट के लिए। ये 10 मिनट जो है जब पूरे हो जाए तो इसकी फ्लेम जो है हमने ऑफ़ नहीं करनी है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए हमने रखना है बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर, ताकि बहुत अच्छे तरीके से यखनी जो है वो पक जाए और गोश्त का जो बहुत अच्छा सा उसका जायका और उसका सारा असर जो है वो पानी में निकल जाए। तो देखें बहुत ज़बरदस्त सी हमारी यखनी जो है वो तैयार हो गई है। इसको हम डिश आउट कर लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह से कितना अच्छा ज़बरदस्त सा कलर है। इसको आप एग के साथ भी सर्व कर सकते हैं, एग के बगैर भी ये बहुत ज़बरदस्त लगती है। ये नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। सर्दियों का ये बहुत ही ज़बरदस्त सा तोहफ़ा है। और अगर आप वीकनेस फील कर रहे हैं तो आप मल्टीविटामिन्स खाने की बजाय ये यखनी मटन की बनाकर पिएं, बच्चों को दें, बड़ों को दें और ख़ुद भी इस्तेमाल करें, क्योंकि ताकत का ख़जाना है इसमें। आपको मेरी मटन यखनी की रेसिपी अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले मिलती रहे। अपना और अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखें। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।